मेरे प्यारे दोस्तों नमस्ते ऐसे पिछले साल भी जिसे मैं सोच रहा था पिछले साल भी बसंद आया था इस साल भी आएगा पिछले साल भी फूल खिले थे इस साल भी खिलेंगे मगर नहीं पिछले साल भी पंचीनों गाया था इस साल भी आएंगे, मगर नहीं कल चला गया है, आज नहीं आएगा मगर पुराना नहीं होगा तो इस सब देखते होए कि हम एक नए साल में जा रहे हैं लेकिन स्वाद वही होगा जो देट चेंज होई है, दिसम्बर से जन्वरी एक से दो, तारीक, जोसे तीन, तीन से चार 31 से एक, देख से जही है लेकिन चीजे वही हैं लेकिन हम जातो और एक भविष्य में रहे हैं हम रोजी नए जगा जा रहे हैं तो मैं चो सुछता हूँ कि हम मैं भविष्य को अपना दोस्त बना कर जाऊँगा वो मुझे प्रेम सिखाएगा, वो मुझे दोस्ती सिखाएगा, एक बहुत महत्पून चीज है जो कि खो गई है, जैसे कि हम देखते हैं कि दोस्ती खोती जा रही है, हमने वो दोस्तों वाली जिससे दोस्ती बने वैसी उडान बनना बन कर दिया, मैं अपनी ही बात कर रहा कई बार में सब यासी होता है, आजकल दोस्ती देखते हैं कि एक उपचारिकता रह गी है, काम चलाओ चीज हो गई है, मतलब की बात हो गई है, प्रेम का गुण खतम हो गया है, इंसान इंसान से तूड़ गया है, सिर्फ मतलब से ही सारी दोस्तिया चल रही है, हमको रखता हुएं, एक क्रिशन और अर्जुन, क्रिशन अर्जुन की ऐसी दोस्ती की क्रिशन जी बिगैर लड़े ही अपने दोस्त अर्जुन को जिता दिया, एक दोस्त ऐसे हुएं जैसे की करन और दुर्योधन, की करन को पता था की वो हार जाएगा, लेकिन फिर भी दोस्ती के लि मिल पारी, दोस्ते, मिलेगी, हम ढूड़ेंगे इस आने वाले टाइम, अपने जीवन के आने वाले टाइम में, ऐसा को अच्छा दोस्त मिले, जिसके साथ हम इस तरह से जी सकें, तो इन सब को कोशिश करेंगे, और इस सब को दोकते एक गाना याद आ रहा है, दोलो तोर जवानी एक दिन खो जाती है, सच कहता हूं सारी दुनिया दुश्मन हो जाती है उम्र भर दोस्त लेकिन साथ चलते हैं, दिये जलते हैं फूल खिलते हैं बड़ी मुश्किल से मगर दुनिया में दोस्त मिलते हैं, दिये जलते हैं थैंक यू, हैपी न्यू ये, थैंक यू सो मच